हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो आज हम सारी मटकियाँ चेक करेंगे कि किसमें अंडे हैं और किसमें बच्चे हैं। ये देखो, इसमें बच्चे हैं और ये बहुत बड़े हो गए हैं। ऐसे ही सारी मटकी में बच्चे हैं, आ गए हैं। एक ही मटकी में अभी अंडे हैं, उसमें भी जल्द ही बच्चे आ जाएंगे। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक यू।